हॅलो नमस्कार कशात सर्व मजेत ना असायलाच पाहिजेत स्वागत आहे तुमचं स्नेहाच आर्ट अँड कुकिंग या माझ्या यूट्यूब चॅनलवर माझा पाय मुरगळून क्रॅक आल्यामुळे मी हाड वैद्यांकडे आहे की आपण कम होता सूजन होता सूजन ठीक करता है। और मसल के अंदर खून वगैरह जम गया है मांसपेशियों में उसको ठीक करता है मांसपेशियाँ डैमेज हो गया है उसको रिकवर करता है बोन को बोन के दर्द को उसको भी ठीक करता है प्रत्येक प्रश्ना निरसन ते खूब चांगला करता है आयुर्वेदिक स्टेक लकड़ी है ये बोन को सपोर्ट देता है और उसको हड्डी जोड़ने में मदद करता है इसके लगाने से हड्डियाँ हिलती नहीं है अच्छा मेरा वहीं पे हो हुआ है ना क्रैक ये ये ना पॉली हाँ ना हुआ है ये क्रैक ये आपका बोन कम से कम 40 से 45 परसेंट क्रैक हुआ है अच्छा तो अभी कितने टाइम तक मेरे को ये बांधना पड़ेगा इसे? ये कम से कम एक महीना आपको इसको संभालना है और पट्टे के साथ अगर एक महीना आपने सम्मान लिया तो हड्डी बहुत जल्दी रिकवर होएगा और दर्द और सूजन कुछ भी ले गए उस पीछे इससे पहले ये लंबा प्रोसीजर चल सकता है 1.5 से 2 महीना 4 दिवसांच्या अंतरावर ते मला बोलवतात आणि मग हे नंतर असा हा पट्टा काढला जातो मग पुन्हा पायाचे तेलाने मॉलिश होतं तो लेप लावला जातो आणि पुन्हा तो पट्टा बांधता तर ही माजी पाँचवीं वेड़ा है पट्टी बताया यहाँ क्यों दुख रहा है मालूम उसका दो रीजन है तो अंदर से पट्टी का सपोर्ट हमने लगाया ठीक है अब वो लगाते तो इधर ये टाइट हो जाता है ना अब जब हम चलते हैं ना तो ये नॉर्मली पैर इस तरह होता है तो चमड़ी थोड़ा दबता है उस चमड़ी के दबने की वजह से हल्का ही दर्द अच्छा बाकी ऐसा कोई दूसरा दर्द नहीं अब उस पोजन तो कम है भाई ये है कि उसको जैसे आप संभाले हैं

रोज रात्री मला त्यांनी हळद टाकून दूध प्यायला सांगितले आहे ज्याला गोल्डन मिल्क असे देखील बोलले जाते ह्यामुळे इम्युनिटी वाढते सूज कमी होते झोप चांगली होते हळदीमध्ये असलेल्या करक्युमिनमध्ये अँटीऑक्सिडेंट आणि अँटी इन्फ्लॅमेटरी गुण आहेत ज्यामुळे हे एक शक्तिशाली पेय तयार करते शंभर ग्रॅम सफेद तीळ चाळीस ग्रॅम काळे तीळ आणि पन्नास ग्रॅम अळशी हे सगळं मिक्सरमध्ये मिक्स करून त्याच्यामध्ये पन्नास ग्रॅम देखील टाकायची आहे पण मला शुगर असल्यामुळे मला त्यांनी नाही सांगितलं आहे आणि मग हे मिश्रण एक चमचा एक कप दुधामध्ये छान शिजवून घ्यायचं आणि मग सकाळ संध्याकाळ प्यायचं आहे और मिश्री मिश्री आपने मेरे मिश्री। को ना बोला है डायबिटीज बेनिफिट क्या है जो जोड़ों के जो तो गादी होती ना हमारी वो तो गादी को रिकवर करता है जो गादी घिस जाती है जो गादी का जेल होता है ना जेल बोन बोनेरों का जो तो जेल होता है जेल की कमी से जो तो हमारी गादी घिसने लगती है बोन कमजोर है वो तो जेल को बनाता है और साथ साथ में गादी और बोन को रिकवर करता है और हड्डियाँ मजबूत करता है इसके अलावा हड्डी के अलावा ये अपने बालों के लिए बहुत अच्छा रहता है तो ये कितना लूम है ये नॉर्मली जैसे कि आपने सौ ग्राम सौ ग्राम वो, हाँ, चालीस ग्राम काला तिल और चालीस ग्राम काला तिल और पचास ग्राम अलसी पचास ग्राम मिश्री हाँ, ये उसका ये वजन होता है इसको मिक्स करके पाउडर बना के एक चम्मच सुबह और रात दूध के साथ दो टाइम ले लेंगे खाने के पहले भी ले सकते हैं खाने के बाद भी ले सकते तो कम से कम दो से तो तीन महीना इस्तेमाल करना अच्छा कोई भी पी सकता है ना वैसे 15 साल की बच्चा ऊपर भी ले सकता है हड्डी के लिए मजबूत उसके नीचे वाला भी ले सकता है अच्छा दस साल पाँच साल का बच्चा नहीं ले सकता मिनिमम दस साल सात साल का बच्चा ले सकता है साहब आपको तो यहाँ पे कितने साल हो गए मीन्स आप ये प्रैक्टिस कर रहे हैं उसको कितने साल हो गए मुझे साल 2006 में मैं अम्बावाड़ी में बैठा था और सन 2006 से लेके 17 तक मैं वहीं पे रहा हमारे बड़े भाई हैं जो हमारे वस्ताद है कलीम आकूब कलीम मोहन सकम के नाम से उनका फिल्म अच्छा और अनंत नगर में हमारा सन 2017 से लेके अभी ये पच्चीस चल रहा अभी आठ से नौ साल लगभग हो गए इस फील्ड में हमको कम से कम अठारह से उन्नीस साल हो गया अभी बीसवा लग जाएगा तो डिस्क्रिप्शन में भी मैं डॉक्टर साहिबाना सा नंबर देता है